खट्टी डकार से राहत पाने के घरेलू उपाय। 1. नींबू पानी। खट्टी डकार से राहत पाने के लिए नींबू पानी का सेवन करना बहुत ही फायदेमंद होता है। इस समस्या से राहत पाने के लिए 1 गिलास नींबू पानी पी ले। 2. मीठी दही। खट्टी डकार से राहत पाने के लिए मीठी दही का सेवन करना बहुत ही फायदेमंद होता है। साथ ही ये पेट को ठंडा रखने में मदद करता है। खट्टी डकार की समस्या से राहत पाने के लिए मीठी दही का सेवन जरूर करें। 3. इलायची। खट्टी डकार से राहत पाने के लिए इलायची का सेवन करना बहुत ही फायदेमंद होता है। 4. मिश्री और सौंफ। खट्टी डकार से राहत पाने के लिए मिश्री और सौंफ का सेवन करना बहुत ही फायदेमंद होता है। 5. जीरा काला नमक। खाने के बाद खट्टी डकार आती है तो 100 ग्राम जीरे को भूनकर पीस लें। रोज खाने के बाद 1 गिलास पानी में आधा चम्मच भुने जीरे का पाउडर और आधा चम्मच काला नमक डालकर पिएं। 6. हींग। गैस या खट्टी डकार की समस्या में हींग का इस्तेमाल किया जा सकता है। हींग को पानी में घोलकर पीने से पेट का भारीपन और खट्टी डकार से आराम मिलता है। 7. मेथी। मेथी को रात भर पानी में भिगो दें। सुबह इस पानी को खाली पेट पी लें। इसके सेवन से खट्टी डकार की समस्या से छुटकारा मिलता है। 8. इलायची। इलायची खाने से गैस और खट्टी डकार की समस्या में आराम मिलता है। 9. लौंग। खट्टी डकार आने पर लौंग का पानी या लौंग का सेवन फायदेमंद है। हाइपर एसिडिटी के घरेलू उपाय। 1. एलोवेरा जूस। हाइपर एसिडिटी से परेशान हैं तो एलोवेरा जूस पिएं। सुबह खाली पेट एलोवेरा जूस के सेवन से एसिडिटी कंट्रोल होगी। 2. आंवला। एसिडिटी या पेट दर्द होने पर विटामिन सी वाली डाइट फायदेमंद होती है। इससे डाइजेशन सिस्टम दुरुस्त रहता है। आंवला में विटामिन सी की प्रचुरता पाया जाता है, इसलिए हाइपर एसिडिटी होने पर आंवला खाएं। 3. नारियल पानी। इसमें फाइबर होता है जो डाइजेशन को सही रखता है। एक नारियल पानी में करीब 9% फाइबर होता है जो पेट की परेशानी को ठीक करने में असरदार है। नारियल पानी से बॉडी में मौजूद टॉक्सिन्स यूरिन के जरिए बाहर निकल जाते हैं। 4. पानी। हाइपर एसिडिटी से राहत पाने के लिए ज्यादा से ज्यादा पानी पिएं। पानी हर मर्ज की दवा है। इससे डाइजेशन सिस्टम सही रहता है।